नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जो भी नई जानकारी लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आई हूँ जो सर्दियों के मौसम में बहुत काम आता है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में सर्दी खांसी अधिकतर सबको होती है और बलगम जो होता है वो छाती पर जम जाता है। तो आज मैं उसी चीज़ के लिए वीडियो लेकर आई हूँ। ये ऐसा नुस्खा है जो छाती पर जमा हुआ सारा बलगम बाहर निकाल देता है। तो उसके लिए हमें क्या लेना है, ये मैंने काली मिर्च के दाने लिए हैं 20। जी हाँ, 20 काली मिर्च के दाने। और ये दूसरी चीज़ें हमारी पीपली, इसको पीपल भी बोलते हैं, जो हमें मसाले में भी मिल जाता है। तो ये हम इसकी 6 देखिए 6 वो लिए हैं मैंने। तो अब हमें करना क्या है, अब हमें ये इसमें खरल बट्टे में डाल के हमें इसका पाउडर बनाना है। तो हम इसका पाउडर बनाएंगे। ये हम इसी में ही करेंगे, हमें ये मिक्सी में नहीं पीसना है, क्योंकि मिक्सी में इसका एकदम फाइन पाउडर बन जाएगा और हमें वो फाइन पाउडर नहीं चाहिए। हमें थोड़ा हल्का दरदरा सा, जिसमें थोड़े बहुत कण मोटे मोटे रह जाए, ऐसा पाउडर चाहिए, जो कि हमें खरल बट्टे में या जो हमारी डॉक्टर के पास दवाई पीसने वाली होती है ना, ऐसे में यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमारा पाउडर बन गया है, ये देखिए। अब हमें करना क्या है, अगर आप चाहें तो आप इसको सारे को एक बार इसका पेस्ट बनाकर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगी। मैं इसका सूखा पाउडर ही रखूँगी और जब भी ज़रूरत पड़ेगी तब इसको इस्तेमाल करूँगी। उसके लिए मैं क्या करूँगी, मैं इसको एक एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दूँगी और जितना मुझे यूज़ करना होगा, देखिए जैसे मैंने थोड़ा सा लिया है और बाकी मैं कंटेनर में रख दूँगी। तो अब हमें चाहिए शहद, हमें इसमें 1 चम्मच शहद डालना है। तो हम इसमें 1 चम्मच शहद की डालेंगे और हम इसका अच्छे से इसको मिक्स करके इसका पेस्ट बनाएंगे। देखिए ये जो पीपली होती है, ये सीने पे जो बलगम इकट्ठा हो जाता है उसको निकालने में बहुत अच्छी होती है। और ये हमें ज़्यादा छोटे बच्चों को नहीं देनी है, 5-7 साल से ऊपर के बच्चों को ही देनी है, और वो भी बस इतनी मात्रा। बड़े ले सकते हैं इसको इतनी मात्रा में 2 से 3 बार। और इसे लेने के बाद ठंडे पानी का सेवन नहीं करना है, कम से कम आधा पौना घंटा तक। अगर पानी की आवश्यकता पड़े तो आप थोड़ा गुनगुना पानी ही इसके ऊपर ले सकते हैं। उससे ना तो दोबारा खांसी होगी और इसका असर भी बहुत जल्दी होगा। तो ये बहुत गुणकारी चीज़ है, सर्दियों में इसे इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा, इससे बहुत फ़ायदा होता है। ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं जो भी नई जानकारी लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।